हाय एवरीबॉडी, वेलकम बैक टू माय चैनल ममा एंड शिवाय, जहां पर हम बात करते हैं आपकी प्रेगनेंसी के बारे में और आपके बच्चों के बारे में। तो आज की वीडियो है प्रेगनेंसी से रिलेटेड। विंटर सीजन चल रहा है। विंटर सीजन में जो बहुत कॉमन प्रॉब्लम होती है वो है कोल्ड, कफ एंड फ्लू की प्रॉब्लम। एंड स्पेशली अगर आप प्रेग्नेंट है तो ये प्रॉब्लम होने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। एंड इसका सिंपल सा फंडा है आपका वीक इम्यूनिटी सिस्टम। जी हाँ, प्रेगनेंसी के दौरान आपका जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो वीक होता है एंड इस तरह की प्रॉब्लम्स लाइक कोल्ड, कफ एंड फ्लू की प्रॉब्लम्स आपकी बॉडी को जल्दी अटैक करती हैं। तो विंटर सीजन में प्रेगनेंसी के दौरान आपको अपना किस तरह से ध्यान रखना चाहिए एंड अगर आपको कोल्ड कफ हो गया है तो आपको किस तरह की सावधानियां बरतनी चाहिए, किस तरह की मेडिसिन यूज करनी चाहिए एंड आप क्या क्या कर सकते हैं ताकि आपको ये प्रॉब्लम्स ना हो, ये आज की वीडियो में मैं कवर करने वाली हूँ। बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आपको कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम हो गई है तो आपको क्या करना चाहिए। तो मैं आपको सिंपल सी चीज बोलूंगी, आपको जाना है अपने डॉक्टर के पास एंड उनसे कंसल्ट कीजिए कि आपको कोल्ड कफ हो गया है एंड इस टाइम पे आपको किस तरह की मेडिसिन लेनी चाहिए। एंड आपके डॉक्टर की कंसल्टेशन के अकॉर्डिंग, उनके रिकमेंडेशन के अकॉर्डिंग वो जो मेडिसिन आपको बताते हैं आपको वही मेडिसिन यूज करनी चाहिए। आपको अपनी तरफ से किसी भी मेडिसिन को यूज नहीं करना है, कोई मेडिसिन अपनी तरफ से नहीं खानी है क्योंकि वो आपकी प्रेगनेंसी एंड आपके होने वाले बच्चे को प्रॉब्लम कर सकता है। तो बेटर है कि एक डॉक्टर से कंसल्ट करें एंड उनकी रिकमेंडेशन के अकॉर्डिंग ही आप कोई मेडिसिन लें। नेक्स्ट मैं बात करती हूँ कुछ होम रेमेडीज की जो आप यूज कर सकते हैं अगर आप दवाई खाने में इंटरेस्टेड नहीं है एंड कुछ होम रेमेडीज आप देख रहे हैं कि आप किन चीजों को यूज करके अपना कोल्ड कफ ठीक कर सकते हैं। तो मैं आपको कुछ होम रेमेडीज बता रही हूँ, आप वो ट्राई कर सकते हैं जो आपकी प्रेगनेंसी के लिए भी सेफ होगी प्लस आपका कोल्ड कफ ठीक भी कर देगी। तो पहली होम रेमेडी है वो है काढ़ा। आप अपने लिए काढ़ा बनाइए। आप जिंजर यूज कर सकते हैं, आप तुलसी यूज कर सकते हैं, लौंग डाल सकते हैं एंड काली मिर्च डाल सकते हैं। जो भी होम रेमेडी आपके पास ये अवेलेबल है उससे आप एक काढ़ा बनाइए एंड वो काढ़ा दिन में 2 से 3 बार आप लीजिए। आपके कोल्ड कफ को वो ठीक करेगी एंड आपको रिलीफ फील होगा। नेक्स्ट मैं आपको बोलूंगी कि आप अपने फ्लूइड इनटेक को देखिए। आपको जब भी पानी पीना है तो कोशिश कीजिए आप ठंडा पानी ना पिए, आप उसको हल्का सा पहले गुनगुना गर्म करें एंड उसके बाद पानी पिए। तो आप देखेंगे कि आपको कोल्ड कफ के चांसेस कम हो जाते हैं एंड आपको सर्दी कम लगेगी। तो नेक्स्ट टाइम आपको कभी भी पानी पीना है तो कोशिश कीजिए आप ल्यूकवार्म वाटर पीजिए एंड आपकी बॉडी भी थोड़ी गर्म रहेगी, उसको ठंडने लगेगी। इस तरह से अगर आपको लग रहा है कि आपकी टॉन्सिल जैसा फील हो रहा है, आपके गले में खराश है, आपको सोरनेस फील हो रही है, तो आप क्या कीजिए, थोड़ा सा गर्म पानी कीजिए, उसमें थोड़ा सा नमक मिलाइए एंड उसके गरारे कीजिए। आपको इंस्टेंट फर्क मिलेगा एंड किसी तरह की मेडिसिन की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो वो बिल्कुल सेफ भी है। आप गरारे कर सकते हैं अगर आपको गले में कोई प्रॉब्लम फील हो रही है तो। नेक्स्ट मैं बोलूंगी कि अगर आपकी नाक ब्लॉक हो गई है एंड आपको बहुत ज्यादा कफ जैसी प्रॉब्लम लग रही है तो आप स्टीम लीजिए। स्टीम बिल्कुल सेफ होता है प्रेगनेंसी में एंड आपको नॉर्मल पानी से स्टीम लेनी है, आपको किसी तरह की मेडिसिन उसमें नहीं डालनी है। तो आप पानी गर्म कीजिए एंड कोई स्टीमर यूज कर लीजिए, उससे आप स्टीम लीजिए, आपको कोल्ड एंड कफ में रिलीफ मिलेगा। मैं आपको बोलूंगी कि अगर आपकी नाक बंद हो गई है तो आप सैलिन ड्रॉप्स यूज कर सकते हैं। मेरी बहुत सारी वीडियो में मैंने आपको बताया कि सैलिन ड्रॉप्स बच्चों के लिए बहुत अच्छा होता है, पर प्रेगनेंसी के दौरान भी आप सैलिन ड्रॉप्स यूज कर सकते हैं आपकी ब्लॉक्ड नोज को खोलने के लिए एंड आपको इंस्टेंट रिलीफ मिलता है। तो आप सैलिन ड्रॉप्स यूज कर सकते हैं। इसी तरह से आप हनी यूज कर सकते हैं। लेमन ऐड कीजिए अपने गर्म पानी में एंड थोड़ा हनी ऐड कीजिए, आपको इंस्टेंट आराम मिलेगा, कोल्ड कफ में रिलीफ फील होगा। तो ये तो थी कुछ होम रेमेडीज जो आप ट्राई कर सकते हैं कोल्ड कफ को ठीक करने के लिए। अब मैं आपको कुछ चीजें बता रही हूँ, उनका आप ध्यान रखेंगे तो आपके जो कोल्ड कफ के चांसेस हैं वो भी कम होंगे, प्लस अगर आपको ऑलरेडी कोल्ड कफ है तो आपकी बॉडी रिलैक्स फील होगी। तो सबसे पहला पॉइंट है वो है रिलैक्स कीजिए, ज्यादा से ज्यादा रेस्ट कीजिए। अगर आप वर्किंग है तो आप थोड़े दिन का ब्रेक ले सकते हैं एंड कोशिश कीजिए ज्यादा रेस्ट करने की। जितना ज्यादा आप रेस्ट करेंगे आपकी बॉडी रिलैक्स करेगी, आपके जो कोल्ड कफ के सिम्टम्स हैं वो जल्दी जाएंगे एंड आप रिलैक्स फील करेंगे।
नेक्स्ट मैं आपको बोलूंगी कि आपको हाइजीन मेंटेन करना है। आप अपने हाथों को प्रॉपर धोइए। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके हाथ गंदे हैं और उसके बाद आपको कुछ खाना है या कुछ भी, आप नॉर्मल भी बैठे हैं, तो आप कोशिश कीजिए कि आप अपने हाथों को साफ रखें, क्योंकि जो मेन कॉज होता है कोल्ड कफ होने का वो हाइजीन से रिलेटेड है। अगर आपके हाथ गंदे हैं या आपने कोई ऐसी चीज छुई है जिससे आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है, तो कोशिश कीजिए कि आप अपने हाथों को प्रॉपर क्लीन करें ताकि आपको कोल्ड कफ होने के चांसेस कम हो जाए। नेक्स्ट पॉइंट है आपकी नींद से रिलेटेड। तो डॉक्टर रिकमेंड करते हैं कि आपको कम से कम 8 घंटे रात को एंड मिनिमम 2 घंटे की नींद आपको दिन के लिए जरूरी है। तो आप प्रॉपर नींद लीजिए ताकि आपकी बॉडी रिलैक्स फील करे। एंड जब आपकी बॉडी रिलैक्स फील करती है, ऑलरेडी चार्ज होती है, तो आपको इस तरह की प्रॉब्लम्स कम फील होती है। नेक्स्ट पॉइंट है जो कि मेरा फेवरेट पॉइंट है कि एक हेल्दी डाइट मेंटेन कीजिए। जब आप प्रेग्नेंट हैं, जब आप एक हेल्दी डाइट मेंटेन करती हैं, तो आपको इस तरह की कोल्ड एंड कफ की जो प्रॉब्लम्स है वो कम होती है, क्योंकि आपकी बॉडी की इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है। एंड जब आपकी बॉडी की इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है तो आपको इस तरह की बीमारियां कम अटैक करती हैं। तो एक हेल्दी डाइट बहुत ज्यादा जरूरी है जब आप प्रेग्नेंट है। इसी तरह से मैं आपको बोलूंगी कि आपको रेगुलरली एक्सरसाइज करनी चाहिए। एक्सरसाइज का मतलब ये नहीं है कि आप जिम में जाके दौड़ना शुरू कर दें, पर एक्सरसाइज का मतलब है कि आप रेगुलरली वॉक कर रहे हैं। अगर आपके डॉक्टर्स ने कुछ एक्सरसाइजेस आपको रिकमेंड की हैं तो वो एक्सरसाइजेस आप रेगुलर कीजिए। इसी तरह से वॉक बहुत ज्यादा जरूरी है प्रेगनेंसी के दौरान। तो रेगुलरली एक्सरसाइज कीजिए एंड आपकी बॉडी जो है वो फिट रहेगी। आपको इस तरह की प्रॉब्लम्स, कोल्ड कफ की प्रॉब्लम्स कम होंगी। तो बेटर है कि एक एक्सरसाइज कीजिए ताकि आपकी बॉडी हेल्दी रहे, आप हेल्दी रहे और आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी रहे। आपको बोलूंगी कि आप स्ट्रेस फ्री रहिए। आपको किसी तरह के स्ट्रेस की जरूरत नहीं है। आपको अपनी नई लाइफ के बारे में सोचना है, अपने नए बेबी के बारे में सोचना है। तो आप जितना ज्यादा स्ट्रेस फ्री रहेंगी, आपकी बॉडी उतनी ज्यादा रिलैक्स करेगी एंड आपको इस तरह की प्रॉब्लम्स कम होंगी। एंड लास्ट में मैं आपको बोलूंगी कि अगर आपके फैमिली में या आपके फ्रेंड सर्कल में कोई ऐसा बंदा या बंदी है जिसको कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम ऑलरेडी है, तो उनसे दूर रहिए, क्योंकि जो कोल्ड कफ की प्रॉब्लम है वो वायरल इन्फेक्शन की तरह फैलती है। तो बेटर होगा कि आप ऐसे लोगों के कांटेक्ट से दूर रहें जिनको ऑलरेडी वायरल इन्फेक्शन है, फ्लू है, कोल्ड कफ है। अगर ऑलरेडी आप ऐसे लोगों के कांटेक्ट में जाएंगे तो आपको कोल्ड कफ के चांसेस बहुत ज्यादा है। तो होपफुली आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ या आपके आसपास कोई प्रेग्नेंट लेडी है तो आप ये वीडियो उसके साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर कर सकते हैं। आप बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि नेक्स्ट टाइम मैं कोई नई वीडियो बनाऊं तो आप उसे मिस ना करें। आप मेरे पर्सनल अपडेट्स के लिए मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक डाल दूंगी मैं उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।